महंगा पड़ा गंजेई गाड़ी को अटकाई लांच मागिबा। गंजेई गाड़ी को अटकाई लांच मागिबा अभियोग में मालकानगिरी जिला मुदुलीपड़ा थानार जड़े एएसआई एवं 2 जन होमगार्ड को गिरफ्त कराई। यह घटना संपृक्त अभियोग में आउ जड़े एसआई सस्पेंड होती। सूचना था कि 4 दिन तले एमाने खैरीपुट निकट में चेकिंग समय एक गंजेई गाड़ी को अटकाई लांच मागिथिले। यही घटना जना पड़ा पर संपुक्त एएसआई एवं 2 होमगार्ड को नारे मामला रुजु होगा सहित तदंत आरंभ होता। तदंत पर गतकाली से गिरफ्त कराई। यही घटना रे संपृक्त अभियोग में मालकानगिरी एसपी मुदुलीपड़ा थानार एसआई को निलंबन कर निलंबित एसआई हरिश्चंद्र गोलेरी गिरफ माने हेले नारायण नायक एएसआई, सीताकांत पट्टनायक होमगार्ड, सुशांत कुमार बेहरा होमगार्ड। मालकानगिरी जिलूर प्रियेंद्र पंडा को रिपोर्ट ओडिया ट्रेंड।